getting irritated with everything constantly. That's awesome. I love it. It's like now I feel like I'm selling my soul. And I feel like I'm taking it and selling my soul. Hello! No response? We need you to give us a lot of energy, please. Huh? We're excited. I would say that we're very excited. We're very proud of the film. We think it's a very sweet film. It's something that everyone can relate to. And I think ab jahan jahan release date close aa rahi hai, hum log itne promotions kar rahe hain, thode thak gaye hain because we've been working really hard. But we're excited about everybody watching the movie. Ji. I think usually jab film ki release date pass aati hai to you're on the last leg of promotions but I feel very overwhelmed. Hum logon ne kaafi cities visit kiye is baar. We started obviously at IFA itself, then we went to Australia, we came back, we've been to Indore, Ahmedabad, Delhi, Bangalore, now Mumbai, then we're traveling further ahead. And it was wonderful to meet so many people and interact with them, and so much love and so much support. To bahut acha laga, bahut sari energy mili jiski hum logon ko desperately zarurat thi aur abhi bhi zarurat hai. So it's a wonderful feeling to interact with so many people and see with the kind of love and support that they came with wherever we went. Everywhere the response was wonderful. But yes, obviously thode thake hue hain ab hum log. Ek hi cheez baar baar bol bol ke bol bol ke bol bol ke thodi si thakan ho jati hai. We're still trying to reinvent and try and say it in fresher ways and new ways. But yeah, it's 3 days to go now. 22nd June ko film release ho rahi hai. We saw it last night together, and like Priyanka said, we're all very proud of the film that we've made. I think it's a very sweet, cute, lovable film. And we all had a good time. Everybody seemed to be happy with the way that it's turned out. And obviously the last 3 days, we also have three premieres lined up. One is in Dubai, one is in London, and one is in Toronto. This is, I think the first time that so many premieres, at least for my film, are happening overseas. And I'm really excited because I do feel that it's a very overseas-friendly film. It's the kind of film that overseas audiences seem to like. And we're looking forward to interact with everybody out there. And we need lots more energy, and we need everybody to give us a lot more energy to keep going for 3 more days. So apart from this wonderful mug of coffee which I'm having, love from the people is more than welcome. Please throw it at us, we need it right now. कल आप लोगों ने जो रात को स्क्रीनिंग की स्पेशल स्क्रीनिंग की, तो उसमें कैसा रिस्पांस मिला आपकी फैमिली के साथ? Your father's question had come over. जी जी जी, आई मीन आई ऑनेस्टली फील आप लोगों को फैमिली से ही पूछना चाहिए, बट दे सीम टू बी वेरी हैप्पी, दे सीम टू हैव लाइक द फिल्म, एंजॉय द फिल्म. इट वॉज अ वेरी स्मॉल सेट ऑफ पीपल, ऑलमोस्ट एवरीबडी जो फिल्म से अटैच्ड हैं, दे वर देयर. कास्ट एंड क्रू ऑफ द फिल्म वाज देयर, एंड सम फैमिली मेंबर्स ऑफ मी, प्रियंका, कुणाल, विक्की, एंड एवरीबडी एल्स हु इज अ पार्ट ऑफ द टीम. एंड दे ऑल सीम टू बी क्वाइट हैप्पी, दे ऑल वर स्माइलिंग. But eventually you get it on Friday, and we're looking forward to see how the audience feels about this film, because we're all happy with it. Thrice Upon a Love Story, क्योंकि ये तीन कहानियां हैं इसमें, और किसी भी लव स्टोरी में हमने ये नहीं देखा है कि आप तीन कहानियों को इंटीग्रेट करके दिखा रहे हैं. ये फिल्म पुनर्जन्म के बारे में नहीं है, ये फिल्म रीइनकार्नेशन के बारे में नहीं है. किसी कोई मरता नहीं है और अगले जन्म में अपने लवर को देख के ये नहीं बोलता कि अरे मैं पिछले जन्म में तुमसे मिल चुका हूँ, ऐसा वगैरह कुछ नहीं होता. तीन अलग अलग कहानियाँ हैं, तीन अलग अलग कपल्स के बारे में है, और दौर अलग हैं बस, 1910, 1960 और 2012. एंड तीनों में हम कम्प्लीटली डिफरेंट कैरेक्टर्स प्ले कर रहे हैं, सो दैट इज व्हाई दिस इज अ वेरी डिफरेंट फिल्म. चुनौती हमेशा अच्छी लगती है मुझे, और इस फिल्म में भी चैलेंज था कि तीनों किरदारों को कैसे किस तरह से अलग प्ले करूं मैं. एंड आई थिंक स्क्रिप्ट ने हमें बहुत हेल्प किया. तीनों कैरेक्टर्स बहुत अलग अलग प्ले रिटन थे मेरे लिए और शाहिद के लिए भी. एंड आई थिंक जो मेरे तीन कैरेक्टर्स हैं, 1910 में मैं आराधना प्ले करती हूँ जो एक सरदारनी लड़की है, तो उसको मैंने एक पंजाबी एक्सेंट दिया है. आई हैव केप्ट हर वेरी सरगोदा की कहानी है जो अब लाहौर में है, जो अब पंजाब में है. सो आई केप्ट इट वेरी इंट्रेंसिकली पंजाबी. एंड 1960 में मैं रुखसार करके एक एक्ट्रेस प्ले करती हूँ, तो उसके लिए मैंने सायरा बानो मैम से भी बात की थी, और मनीष मल्होत्रा जो मेरे कपड़े कर रहे हैं उन्होंने, आशा पारेख मैम से भी बात की, जिन्होंने हमें बहुत सारे इंसाइट्स दिए कि एक्ट्रेसेस उस टाइम अपनी रियल जिंदगी में कैसी होती थी. तो और रुखसार लखनऊ से है, तो उसमें थोड़ी सी उर्दू डाली है, थोड़ा सा उसके बोलने वगैरह का तरीका वो थोड़ा तहजीब वाला है, अदब वाला है.
एंड 2012 में एक कंटेम्प्रेरी कैरेक्टर प्ले कर रही हूँ राधा, जो मेरी तरह है बिल्कुल कॉन्फिडेंट कंटेम्प्रेरी मॉडर्न लेकिन एट द सेम टाइम इज वल्नरेबल. सो कीपिंग ऑल थ्री वेरी डिफरेंट वाज अ लॉट ऑफ फन. जहां आजकल बॉलीवुड में देखा जाता है कि 100 करोड़ प्ले नहीं करती उसको सफल नहीं मानते, तो आपकी भी ऐसी कुछ उम्मीद है तेरी मेरी कहानी को 100 करोड़ इस फिल्म इंडस्ट्री में, हिंदी फिल्म इंडस्ट्री में जिसके 100 साल पूरे हो रहे हैं, आई थिंक सिर्फ 6 फिल्में हैं जिन्होंने 100 करोड़ कमाए हैं. और आई डोंट थिंक एनी एक्टर कैन से कि मेरी फिल्म 100 करोड़ कमाने वाली है. यू कैन नेवर प्रेडिक्ट इट. आई थिंक 2 साल पहले तक किसी ने सोचा भी नहीं था, 2.5 साल पहले तक, कि इस तरह के कलेक्शंस कोई भी फिल्म करेगी. हमारी तो आशा है कि हमारी फिल्म जितना बिजनेस कर सके उतना अच्छा है. बट आई थिंक द बेस्ट थिंग टू से इज दैट वी वांट द ऑडियंस टू एक्सेप्ट द फिल्म एंड वी वांट द फिल्म टू डू वेल. हाउ वेल इट डज इज नेवर रियली अप टू अस एंड इट कैन नॉट बी डिफाइंड. अगर फिल्म 5 करोड़ में बनती है और वो 50 करोड़ कमाती है, दैट इज अ ह्यूज हिट. अगर फिल्म 70 करोड़ में बनती है और 90 करोड़ कमाती है, दैट्स अ लेसर हिट. सो दैट इज द रॉन्ग वे ऑफ जजिंग अ फिल्म. मोस्ट इंपॉर्टेंट इज दैट द फिल्म शुड बी एक्सेप्टेड एंड लाइक्ड. दैट इज द मोस्ट. जैसे एक फिल्म आई थी कहानी इसी साल जिसका फर्स्ट डे कलेक्शंस 2 करोड़ का था एंड इट इज क्रॉस 60 क्रोर्स कलेक्शंस. सो दैट शोज द अमाउंट द ऑडियंस हैज लाइक द फिल्म. कि फ्रॉम अ बिगिनिंग ऑफ 2 क्रोर्स यू गो अप टू 60 क्रोर्स. सो एक्सेप्टेंस ऑफ अ फिल्म कैन नॉट जस्ट बी डिफाइंड बाय अ नंबर. इट हैज टू बी डिफाइंड बाय व्हाट बजट इट वाज मेन इन, व्हाट काइंड ऑफ स्टार्ट इट मेड, हाउ मच मनी इट मेड. सो आई डोंट थिंक जस्ट सेइंग 100 क्रोर्स इज गुड. इट्स वंडरफुल. Priyanka has had 200 crore films this year, which is wonderful. We all would want, everybody from my generation, none of us have done that kind of business. We would all want that our films do that business. But every film is a certain genre and a certain type. And whatever is right for that film, that business is what that film does. And that depends on how much people have accepted that film and how much they have liked that film and what the target audience of that film is. So yes, we hope that the film does really, really well. But I don't think anybody, any actor would say, ye film meri itna paisa kamane wali. I don't think anybody can say that in front of the media. So I wouldn't be able to say that. I want you to know from both of you, ek particularly movie starring on Well, I think critics reviews matter, क्योंकि बहुत लोग होते हैं जो newspapers पढ़ते हैं वगैरह, लेकिन बहुत सारी ऐसी फिल्में हैं especially film industry में जो critics ने बिल्कुल नहीं पसंद की है और they have gone to make 100 crores. तो उसका I don't think इतना मायने रखता है. eventually audience वही film देखने जाती है जो उनको पसंद आती है, जो उनके दिल में वो कोई सुर छूता है. एंड उसका किसी के भी ओपिनियन से लेना देना नहीं. लेकिन ऑफकोर्स वर्ड ऑफ माउथ हो चाहे या फिर क्रिटिकल रिव्यू हो, दे मैटर टू अ सर्टेन एक्सटेंट. आई थिंक द रिव्यू दैट मैटर्स टू मी इज द रिव्यू दैट आई सी ऑफ द ऑडियंस. जब काफ़ी सारे ऐसे चैनल्स हैं जो जाके ऑडियंस का व्यू जानना पसंद करते हैं, हम पर्सनली भी जब ऑडियंस से इंटरेक्ट करते हैं, उनको क्या महसूस होता है, उनको क्या अच्छा लगता है, क्या नहीं अच्छा लगता है, दैट इज मोस्ट रिलेवेंट. A critic's review is respected, of course, one respects it, but it cannot be the barometer because ek insaan ke liye kabhi film nahi banayi ja sakti. Aur unki personal nazariya kya hai, unki personal likes kya hai, dislikes kya hai, usko maddenazar rakhte hue filmein nahi banayi ja sakti. And like Priyanka said, itni sari filmein jo hain jo critically bahut acclaim hoti hain, audience accept nahi karti. Bahut sari aisi filmein hain jo bilkul bhi critically acclaim nahi hoti, jo bahut zyada badi hit ho jati hain. So that's a clear reflection of the fact that you cannot make films for a critic. You have to make films for the audience. If a critic also likes that film, that's nice. Everybody likes appreciation, but that cannot be the reason to make films ever. I wish the film all the best. I think Anurag is a very, very talented director. It's a very different kind of film, very different from the kind of film that we've made. I hope that it does well, and I hope that our film also does well, and I wish them all the best. It's looking very interesting. But, honestly, I think hum ye buzz jo word use karte hain, aam aadmi ko kya chahiye, I don't think most of us understand, and we will only know on Friday. Nobody knows that. And so we'll know on Friday which film is being liked, which is not liked. I hope both films are liked. And I also don't think it has anything to do with competitiveness. Dono bahut alag genres ki films hain. I haven't seen Gangs, so meko pata nahi kaisi hai film. But poster se pata chal raha hai ki hamari film mein bahut alag. Haan, poster. I mean, aur Anurag se baat bhi ki hai maine about the film. And I'm very excited actually myself also to watch it.
बट आई थिंक दोनों बहुत अलग जॉनर्स की फिल्म है. हमारी एक लव स्टोरी है, बहुत क्यूट बहुत स्वीट मूवी है. एंड जहां तक मैंने गैंग्स को देखा था, इट्स अ वेरी यू नो हार्ड हिटिंग मूवी. सो दे वेरी डिफरेंट जॉनर्स. सो आई डोंट थिंक देयर इज अ कंपेटिटिव स्पेस एट ऑल. हर फिल्म किसी ना किसी फिल्म के साथ रिलीज होती है. पहले तो मैं गाकर नहीं सुनाऊंगी क्योंकि मुझे शर्म आती है सारे लोगों के सामने गाना. एंड दूसरी बात, मैंने बचपन से गाया है. मेरे डैड सिंगर थे, गाते थे, अभी भी गाते हैं. बट गाना मेरा शौक था. एंड व्हेन दिस अपॉर्चुनिटी केम अबाउट, जब यूनिवर्सल ने मुझे अप्रोच किया कि एल्बम बनाना है, मेरे लिए बहुत इंटरेस्टिंग था. सो आई एम वर्किंग ऑन इट. जब आप मेरा पहला सिंगल सुनेंगे तब होपफुली आप सबका भी सपोर्ट होगा मेरे साथ. एंड लेट्स जस्ट सी हाउ इट गोस. आई थिंक जो फिल्में होती हैं वो चॉइसेस के, मेरे साथ एक फेज ऐसा भी हुआ था जहाँ मेरी फिल्में नहीं चली थी. एक ऐसा फेज भी हुआ था जहाँ मेरी फिल्में बहुत चली हैं. यू नो, बाय द ग्रेस ऑफ गॉड हर साल मेरी कोई ना कोई फिल्म बहुत अच्छा बॉक्स ऑफिस पे नंबर्स करती है. सो दैट्स ऑलवेज ग्रेट. इट ऑलवेज फील्स नाइस. एंड आई थिंक कॉन्फिडेंस उससे नहीं आता. मैं हमेशा अलग कुछ करने की कोशिश करती हूँ अपनी हर फिल्म में. मेरे को रिस्क लेना पसंद आता है, चाहे वो कन्वेंशनल फिल्म्स में हो या अनकन्वेंशनल फिल्म्स में हो. मैं हमेशा अलग जॉनर्स करती हूँ. आप मेरी पिछली 3 फिल्में ही देख लें. सात खून माफ जो एक ड्रामा थी, उसके साथ डॉन 2 जो एक्शन फिल्म थी, एंड देन अग्निपथ जिसमें मैं एक चौल की लड़की प्ले करती हूँ, एंड नाउ तेरी मेरी कहानी जो एक कम्प्लीटली डिफरेंट लव स्टोरी है. तो इट्स मोर फन टू डू डिफरेंट काइंड ऑफ फिल्म्स देन टू थिंक अबाउट अच्छा मेरी ये फिल्म चली और ये नहीं चली. शायद अगर बात करें इस फिल्म की, जो भी फिल्म होती है उसका, सॉरी आई थिंक रुखसार मेरे दिल के करीब नहीं कहा था. मैंने बोला मुझे सबसे ज्यादा इंटरेस्टिंग लगी थी बिकॉज 1960s में एक सुपरस्टार एक्ट्रेस प्ले करना और वहाँ के जो ग्लैमरस कपड़े होते हैं, वो बड़े बड़े हेयर स्टाइल्स होते हैं, जिस तरह से वो बात करते हैं, वो सब मुझे बहुत इंटरेस्टिंग लगा था. 1910 में भी जो आराधना का कैरेक्टर है, क्योंकि दोनों पीरियड पार्ट्स हैं इस फिल्म के, वो हम लोग कन्वेंशनली कर नहीं पाते, तो इसलिए वो दोनों ज्यादा इंटरेस्टिंग होते हैं. एज एन एक्टर आप बहुत कुछ कर सकते हैं उनमें, सो इसलिए वो दोनों मुझे ज्यादा इंटरेस्टिंग लगे. शायद अगर बात करें जैसा आपने बताया कि आम आदमी से एक फिल्म अगर अटैच हो पाती है तभी आदमी उस फिल्म में इंटरेस्ट बना पाता है. आपको क्या लगता है इस फिल्म से कैसे एक आम आदमी जुड़ सकता है, क्योंकि 1910 की कहानी है, उसके अभी तक पता नहीं लोग होंगे कि नहीं होंगे, उसके बाद के लोग पता नहीं. 2012 का मैं समझ सकता हूँ यार. तो जो टर्मिनेटर टाइप फिल्में आती हैं इंटरनेशनली, तो जो 2050-2060 में बेस्ड है, उस टाइम में तो लोग नहीं थे. देखो तो बच्चों की होती है ना. नहीं मेरे भाई, टर्मिनेटर वन ऑफ द बिगेस्ट हिट्स एवर मेड, तो वैसे बच्चों के लिए सिर्फ मत बोलना. व्हाट आई एम ट्राइंग टू से, अवतार वो तो बच्चों के लिए नहीं थी, वो तो सबके लिए थी. व्हाट आई एम ट्राइंग टू से इज दैट कहानी जो होती है उसमें रिलेटेबिलिटी होनी चाहिए, उसके अंदर एंटरटेनमेंट होना चाहिए. 1910 की एक्चुअली जो कहानी है इस फिल्म के अंदर, जो मेरा कैरेक्टर है जावेद कादरी का, दैट इज माय फेवरेट कैरेक्टर इन ऑल 3 इराज, बिकॉज वो कैसेनोवा है, बदतमीज है, बेशरम है, लड़कियों पे लाइन मारता है, कुछ काम नहीं करता है, लफंटरगिरी करता है, शायरी मारता है और लड़कियां उससे पट भी जाती हैं. तो आई थिंक हर लड़के को ये कैरेक्टर ऐसा लगेगा, काश मेरी लाइफ ऐसी होती. बिकॉज मैंने जब वो कैरेक्टर की कहानी सुनी थी तो मुझे लगा था काश मैं जावेद कादरी होता. सो आई थिंक इस फिल्म के अंदर जो 3 इराज हैं, तीनों बहुत रिलेटेबल हैं, तीनों की लव स्टोरीज बहुत कनेक्टेबल हैं. जैसे 2012 की लव स्टोरी इज टोटली कंटेम्प्रेरी, इट्स अ काइंड ऑफ रोमांस दैट हैपेंस बिटवीन यंगस्टर्स टुडे. 1960 की लव स्टोरी इज द लव स्टोरी बिटवीन अ स्ट्रगलिंग म्यूजिशियन एंड अ सुपरस्टार. सो आई थिंक इट्स समथिंग दैट एनीबॉडी कैन रिलेट टू. काफी बार ऐसा होता है अमूमन कि आपको किसी ऐसे इंसान से प्यार हो जाता है जो आपसे बहुत अलग है, जिनका लाइफ स्टाइल बहुत अलग है, जो शायद आपसे बहुत ज्यादा सक्सेसफुल है, आप बहुत सिंपल इंसान है. एंड एवरी कॉमन मैन कैन एसोसिएट विद दैट स्टोरी. और 1910 जावेद कादरी एंड आराधना की जो लव स्टोरी है, वो अब ऐसी लव स्टोरी है जो मुझे तो ऐसा लगता है सबसे ज्यादा ऑडियंस के साथ कनेक्ट करेगी, बिकॉज दैट्स द मोस्ट एंटरटेनिंग ऑफ द 3 लव स्टोरीज. एज फार एज रिलेटेबिलिटी इज कंसर्न, द फिल्म हैज 2 वेरी इंपॉर्टेंट फैक्टर्स, लव एंड एंटरटेनमेंट. एंड इफ आई थिंक पीपल वॉन्ट टू सी दैट, विच इज वॉट आई फील, इफ दे आर कमिंग टू सी अ लव स्टोरी, देन दोज आर द 2 थिंग्स दे आर लुकिंग फॉर, एंटरटेनमेंट एंड रोमांस. एंड बोथ दीज फैक्टर्स आर देयर इन आवर फिल्म. And I'm really hoping that people will connect with it, because I'm 31, man. I connected with the script and I'm hoping that the audience will as well, the same way that I did. Shahid, Bollywood mein kaun se shakhs hai? Last question.
बॉलीवुड में कौन से ऐसे शख्स हैं जिनको आप ये फिल्म दिखाना चाहेंगे, उनके रिएक्शन आपके लिए इम्पोर्टेंट करते हैं, आप दोनों से जानना चाहोगे? हमारी फैमिली थी यार जिनको तो हमने दिखाई दिया जी। वो कोई एक्टर या एक्ट्रेसेस जिनसे आप जिनको आप दिखाना चाहते हैं उनका रिएक्शन आपके लिए अहमियत है इस फिल्म के लिए? ऑडियंस का रिएक्शन अहमियत रखता है मेरे भाई, उसके आगे वी हैव सो मेनी फ्रेंड्स एंड कोलीग्स एंड सो मेनी ऑफ देम हैव मैसेज सेइंग विशिंग अस ऑल द बेस्ट एंड ऑल एंड अनफॉर्चुनेटली हम लोग इस बार बिकॉज हम लोग तीन प्रीमियर्स कर रहे हैं तो वी विल नॉट बी रियली एबल टू हैव एनी स्पेशल स्क्रीनिंग राइट नाउ। वापस आने के बाद इंडस्ट्री के लिए फॉर फ्रेंड्स इन द इंडस्ट्री एंड फॉर कोलीग्स, वापस आने के बाद अगर लोगों ने तब तक फिल्म नहीं देखी है एंड पीपल वॉन्ट टू सी इट विल बी मोर देन हैप्पी टू कीप इट एंड एवरीबडीज ओपिनियन इज इम्पॉर्टेंट फॉर मी। I mean, it doesn't matter कौन है कैसे है, everybody's opinion is important for me. Obviously, family is somebody you want to share anything that you've done with, and my family was very keen to see the film. And Priyanka's family wasn't there, but they'll be seeing it in a couple of days. But her brother was there, and her brother's friends were there, and some of her close teammates were there. And their opinion is very, very important because their contribution to this film. जो उन्होंने हमारे साथ रोज दिन रात मेहनत की है, जो उन्होंने पार्टिसिपेट किया है, फैमिली इज ऑलवेज देयर फॉर यू व्हेन यू कम बैक होम, खाना भी खा रहे होते हैं तो डिस्कशन उसी चीज के बारे में होता है जो आप कर रहे हैं, सो देयर इमोशनल अटैचमेंट इज देयर एंड दैट इज मोस्ट इंपॉर्टेंट फॉर मी टू शेयर दैट फिल्म, टू शेयर माई फिल्म विद दोज पीपल हु एक्चुअली स्टूड बाय मी एंड हु एक्चुअली हैव कॉन्ट्रीब्यूटेड। थैंक यू। ऐसी खबर आती है कि आप सलमान के साथ फिल्म कर रही हैं, रूमर्स हैं कि सही है? ये बिल्कुल रूमर है। थैंक यू। पारुल के सामने कोई कुछ बोल सकता है?